मेरे पास तो घास है, मैं जा रहा हूँ अपना घर बनाने। ये बन गया, क्या ही तो मस्त सा घर बना है मेरा। भाई मेरे पास तो ईंट है, मेरे से अकेले घर नहीं बन पाएगा, प्लीज थोड़ी हेल्प कर दो। अपना काम खुद करो, मैं तो जा रहा हूँ अपना घर में सोने। मेरे पास तो लकड़ी है, मैं भी अपना घर बना लेता हूँ और ये बन गया। भाई तुम तो मेरी मदद करो। मेरे पास टाइम नहीं है, मैं अपने घर में जा रहा हूँ खेलने। गैस मेरी कोई मदद नहीं कर रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग कमेंट में बजरंगबली की जय लिखो, तब तक मैं अपना घर बना लूंगा। ये बन गया। बजरंगबली के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब करते जाना।